कल मैं किसी से पास बैठा हुआ था, मैंने कहा यार आईफोन ज्यादा अच्छा है या सैमसंग। तो वो बंदा बैठा हुआ था, उसने पिशावर की बात कर रहा हूँ, उसने मुझे बोला मुसाब जो भी आपको आईफोन वाला नजर आएगा ना, जेब में यूं करके निकाला हुआ होगा, यही इसकी अलामत है कि ये आईफोन वाले साइकी होते हैं। अच्छा, जितने वहां आईफोन वाले बैठे हुए थे ना, सबने जेबों से बाहर निकाला हुआ था और वाकई यही स्टाइल था। आधी आधी जेबें थी और 3 कैमरे जो होते हैं ना वो नजर आ रहे थे। मैंने यूं करके देखा, सैमसंग वालों ने सबने, मैंने भी सैमसंग ना यहाँ जेब में रखा हुआ था। तो अक्सर आपको आईफोन वाले डिप्रेशन के बोलो मरीज